गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स. सो टुडे इज ड्राइंग पीरियड. वी विल डू सम फनी ड्राइंग्स थ्रू कलर्स. एज यू ऑल नो फ्रॉम फिफ्थ स्टैंडर्ड वी आर यूजिंग वाटर कलर्स. सी आई एम शोइंग यू, दीज आर द वाटर कलर्स, पोस्टर कलर्स which you have to mix in water and you have to color it. Okay, so what you want is for today, A4 size white paper. See, in this way it's a A4 size white paper, drawing paper. Water colors, you can take a bottle color or you can take that 10 rupees or 20 rupees colors also which you get from a market. Brush, painting brush. See, these are painting brush. Okay, now today's topic is on geometrical umbrella. How to do geometrical umbrella. Okay, as it is rainy season, so we will do the topic related to rain. Okay, so first you have to take the white paper. See, white paper this way, and in white paper you have to draw umbrella. See, in this way. In this way we have to draw the umbrella. Okay, but mind it, before drawing the umbrella you have to make four corners, four border lines with pencil. You have to make four border lines with pencil and then you have to draw the umbrella. And after drawing umbrella, you have to make geometric figures inside the umbrella. See, in this way, there are triangles, there are hexagons, rectangle, circles. Can you see? You can do half circle also. See, this is a way you have to draw the umbrella. Okay, now after completing this, see, in this way you have to take the colors. Now see, I will show you red, blue and yellow. These are primary colors. Okay, these are primary colors. Green, white, purple, orange and black, these are secondary colors. So you have to do with both the colors as primary and secondary. So let us take primary color first. You have to take a brush. Okay, first you have to do the border line. Border line in this way. See, in this way. Then you have to fill it. Then you have to fill it. You have to fill it very nicely and very carefully. Got it?
see how it is looking very bright. It is looking too bright, right? Now what you have to do, अब जैसे हम लोग ने हाफ हाफ करके किया हुआ है, ठीक है, जैसे रेक्टेंगल के ऊपर हमने ट्रायंगल किया है, सर्कल किया है, तो आपको आधा आधा पार्ट करना है. आधा आधा पार्ट मीन्स व्हाट? अब जैसे मैं ब्लू कलर में, ब्लू कलर मैंने लिया, ठीक है, सी, और उसमें मैंने वाइट मिक्स किया. उसमें मैंने वाइट मिक्स किया. तो आपको लाइट ब्लू कलर्स आ रहा है. अब आप क्या करोगे, देखिए, आधा पार्ट छोड़ देना है और आधा पार्ट आपको इस तरीके से कलर करना है, ठीक है. देख रहे हो आप मैं कैसे कर रही हूँ? दूसरे सेक्शन में जाना नहीं चाहिए कलर्स. सो वेरी केयरफुली यू हैव टू डू, एंड आफ्टर दैट यू हैव टू फिल द बॉक्स. सी इन दिस वे, अगेन यू कैन टेक वन मोर कॉर्नर. One more corner and you can do it with blue color only. See, first you have to do the border line. First you have to do the border line. Then you have to fill the color inside. Understood? See? याद रखना, बॉर्डर लाइन अगर आप नहीं करोगे तो आपका कलर फेड हो जाएगा. ये पार्ट से दूसरे पार्ट में आपका कलर चला जाएगा. सो टू प्रिवेंट फ्रॉम दैट यू हैव टू डू द बॉर्डर लाइन, ठीक है ना. अब हम क्या करेंगे, हम पर्पल कलर लेंगे. सी पर्पल कलर. अब पर्पल कलर में हम वाइट कलर मिक्स करेंगे इन दिस वे, तो वो एकदम हल्का पर्पल कलर आ जाएगा. सी दिख रहा है? अब आपको फिर से एक दूसरे पार्ट में बॉर्डर लाइन कर लेना है. पहले ओके, अब बॉर्डर लाइन कर लिया है, ठीक है. अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैंने पूरा हेक्सागन को कवर किया है, ठीक है ना. हेक्सागन को मैंने पूरा कवर किया है, तो इसमें जो ये पार्ट है, ये दोनों पार्ट में मैं अलग कलर दूंगी और ये पार्ट में मैं अलग कलर दूंगी. और बॉर्डर लाइन मैंने ये कलर से दिया है. अब उस पार्ट में व्हाट आई विल डू, आई विल टेक डार्क कलर. सी उस पार्ट में हम डार्क कलर भरेंगे. ध्यान रहे कलर बाहर नहीं जाना चाहिए,
You should be very careful. Then we will take green color. Okay? See, green color. अब ग्रीन कलर क्योंकि ये ऑलरेडी इट्स टू डार्क, तो हम उसी तरीके से डार्क ही रखेंगे इसे. सी आई एम मेकिंग द बॉर्डर लाइन. अब इसको हम फिल कर देंगे. कैन यू सी? अब फिर से हम ग्रीन में व्हाइट मिक्स करेंगे, व्हाइट कलर. एंड इन दैट वी विल गेट लाइट ग्रीन. अब लाइट ग्रीन कलर जो है, हम इस तरीके से फिल अप कर देंगे. ठीक है, कुछ कुछ प्लेसेस में हम लाइट ग्रीन फिल अप कर देंगे. मोस्ट प्रोबेबली हमारे पास सब कलर अवेलेबल नहीं होता है, तो हमारे पास जो भी कलर्स हैं हम उसी के थ्रू से हम अपने ड्राइंग को पूरा करेंगे. Now we will take orange color. Orange color. और orange color से हम border line कर लेंगे. See? In this way. ऑरेंज कलर से हम बॉर्डर लाइन कर देंगे. और करके उसमें फिल अप हम जो थोड़ा थोड़ा कॉर्नर्स रह गया है उसे व्हाइट छोड़ना नहीं है, आपको पूरी तरीके से उसको कलर कर देना है. ठीक है, नाउ वी विल टेक येलो कलर. येलो कलर से हम यहाँ का ट्रायंगल जो है वो कंप्लीट करेंगे. सी इन दिस वे. अब वही येलो कलर से हम दूसरे जगह भी ध्यान रहे कलर में पानी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज योर कलर विल फेड अप. वापस से हम ऑरेंज कलर लेंगे और ये सर्कल के बॉर्डर्स लाइन में इस तरीके से कलर करेंगे. सी इट लुक्स सो गुड, है ना? इट्स लुक वेरी ब्राइट, राइट? See?
this way we have to color it. Very carefully you have to color it. Can you see? It's looking so beautiful. Now again we will take red color, see red color, and in this we will fill red color, see, in this way. थोड़ा सा अगर कलर में इधर उधर भी हो जाता है तो नथिंग टू वरी, यू कैन कवर इट वेरी नाइसली. ओके, नाउ वी विल टेक ब्लू कलर. यहाँ पे ब्लू कलर का शेड दे देंगे इन दिस वे. इन दिस वे इट्स लुक सो नाइस. नाउ green color. जो जो color है आपको mix match करके बाकी जगहों में भर लेना है अच्छी तरीके से. But remember it should be primary plus secondary, दोनों color होनी चाहिए इस drawing में, geometry में. ज्योमेट्री फिगर्स में दोनों कलर्स होनी चाहिए. दिख रहे हैं? सी, जैसे ही मैं ग्रीन कलर मिक्स कर रही हूँ ओके. अब रहा ये कॉर्नर, तो ये कॉर्नर में हम देंगे रेड कलर. इट विल लुक क्वाइट गुड. रेड कलर हम देंगे इस कॉर्नर में.
First you have to make the border line. ध्यान रहे कलर स्प्रेड ना हो. इस कॉर्नर में हम येलो से ढक देंगे. येलो लुक क्वाइट ब्राइट. ठीक है, सी दिस वे. यहाँ पे थोड़ा सा फेड हो गया है येलो कलर का, तो हम यहाँ पे इसको ठीक कर देंगे. अब हम लेंगे, अब बचा ये दो. ये दोनों को कॉन्ट्रास्ट करने के लिए वी विल टेक पर्पल कलर. वी विल टेक पर्पल कलर. ओके, वो दोनों साइड में पर्पल आ जाएगा तो इट विल लुक क्वाइट गुड. सी, ये कॉर्नर में हम ग्रीन कर दे रहे हैं. इवन दिस कॉर्नर, ये छोटा सा रेक्टेंगल हम और ऑलवेज रिमेम्बर, फिगर जो आप ड्रॉ कर रहे हो वो थोड़ा सा इधर उधर भी अगर हो जाता है तो इट डजंट मैटर. Matter is the color you put. Okay? Now, अगर आपके पास स्केच पेन वगैरह रहा या कोई डार्क कलर्स रहा, और इस अम्ब्रेला को लुक देने के लिए what I will do? मैं उसमें एक एस बनाऊंगी. ओके, सी सी दिस वे, गॉट इट. और इस स्टेम को, ये अम्ब्रेला का जो स्टैंड है या हैंडल है, यू कैन टेल इट्स हैंडल, यू कैन मेक इट ब्लैक कलर. आइदर यू कैन डू इट विद अ कलर और यू कैन डू इट इन द डू इट विद अ स्केच पेन. सी, आप कुछ भी यूज कर सकते हो. इतना है कि फिनिशिंग अच्छी आनी चाहिए, दैट्स इट. सी, अब जो बॉर्डर लाइन है इसको आप बॉर्डर लाइन से इसका लुक बढ़ा सकते हो. सी दिस वे, बॉर्डर लाइन से आप इसकी लुक बढ़ा सकते हो. सी, कैन यू सी हाउ आई एम डूइंग. यहाँ पे रेड दिया हुआ है तो इस रेड को भी हम थोड़ा सा बॉर्डर लाइन दे देते हैं ताकि फिनिशिंग जो है वो अच्छा लगे. इंस्टेंट ग्रीन कलर है, हम ग्रीन कलर को भी थोड़ा डार्क कर देते हैं.
see this way. Can you see? देखो, इट्स लुकिंग सो फैंटास्टिक एंड सो ब्राइट. और कलर करते वक्त डरना नहीं है कि कलर यहाँ से वहाँ हो जाएगा. हाउ आई विल डू, होने दीजिए. एक बार रॉन्ग होगा, सेकेंड टाइम रॉन्ग होगा, थर्ड टाइम वो क्लियर हो जाएगा. आपका हाथ भी प्रॉपरली सेट हो जाएगा कलर में. ओके, तो दिस इज अ वे आप स्केच पेन से बॉर्डर लाइन कर सकते हो. सो फाइनली योर अम्ब्रेला इज ज्योमेट्रिक umbrella is complete. See how it looks. Yeah, in this way you have to try it at home. Okay, till then, thank you.